Hello everyone, welcome to my channel. I am Bila Patel. Today we are going to learn about class 4 maths chapter number 11, which is tables and sets. Okay, so this chapter is based on the concept of multiplications. So let's start with the topic Shyama's garden. Shyama has planted sunflower, rose and marigold plants in her garden. She has planted them in 3 flower beds. Okay, we can see in this picture also. This is sunflower plants, this is rose plants and this is marigold plants. Shyama has planted them in 3 flower beds. Okay, first, second and third. Now she tells us that how I planted 18 plants in each flower bed. So in each flower bed there are 18 plants. That means 18 sunflowers are there, 18 roses are there and 18 marigold plants are there. Okay. See, each flower bed has a different arrangement. Okay. See how the roses are planted. So, देखते हैं roses को कैसे plant किया है. So, there are 6 row. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And there are 3 plants in each row. Okay. So, 6 row with 3 plants each. That means 6 into 3 is equal to 18 plants are there. Okay. Next is, what are the way in which the sunflower and marigold are planted? So, आइए देखते हैं sunflower को किस way में plant किया है. तो देखो, there are only 1 row with 18 plants. Okay. That means 1 into 18 is equal to 18 sunflowers are there. Next, देखते हैं कि marigold को किस तरह से planted किया है. So, there are 2 row with 9 plants each. Okay. That means 9 into 2 is equal to 18 plants are there. Okay. So, यहाँ पे हम लिखेंगे 18 is equal to 1 into 18. So, there are 1 row with 18 plants each for the sunflower. Okay. And 9 into 2. So, there are 2 rows with 9 plants each. Okay. Is equal to 18. Marigolds are planted. Next is, you too can make your own garden. Draw a garden. Sowing flower beds with 48 plants. Each row should have the same number of plants. So, Shyama ने जिस तरह से अपना garden बनाया, उसी तरह से आप भी अपना garden बना सकते हो. So, एक garden draw कीजिए. और उसमें 48 plants का एक flower bed आपको दिखाना है. Okay. Each row should have the same number of plants. और हर एक रो में सेम नंबर ऑफ प्लांट्स होने चाहिए. सो देयर आर सो मेनी वे टू सो द फ्लावर बेड्स विद 48 प्लांट्स. ओके, फर्स्ट इज यू कैन सो लाइक 4 रो विद द 12 प्लांट्स ईच. ओके, इज इक्वल टू 48 प्लांट्स होते हैं. नेक्स्ट इज यू कैन सो 3 रोज विद द 16 प्लांट्स ईच. ओके, सो 16 इंटू 3 इज इक्वल टू 48 प्लांट्स आर देयर. ओके, नेक्स्ट इज 8 प्लांट्स विद 6 रोज. ओके, यू कैन सी इन दिस पिक्चर ऑल्सो देर आर 6 रो विद 8 प्लांट्स. So, इस तरह से यू कैन सो फ्लावर बेड्स विथ 48 प्लांट्स. ओके, नाउ नेक्स्ट इज जार्स इन दिस सेल्फ. हियर भीमा मेड अ सेल्फ फॉर 30 जार्स. दिस इज अ लॉन्ग सेल्फ विथ 2 रोज. ईच रो हैज द सेम नंबर ऑफ जार्स. ओके, यू कैन सी इन दिस पिक्चर ऑल्सो देर आर 2 रोज ऑफ सेल्फ एंड ईच रो हैज द सेम नंबर ऑफ जार्स. सो इन फर्स्ट रो देर आर 15 जार्स एंड इन सेकंड रो देर आर 15 जार्स. ओके, सो 15 प्लस 15 इज इक्वल टू 30 जार्स आर देयर. Otherwise, you can do like 15 into 2 is equal to 30 jars are there. Now, can you think of other way to make a shelf to keep 30 jars? क्या आप भी 30 jars को रखने के लिए किसी अलग तरीके से shelf बनाने के बारे में सोच सकते हो? So, yes, there are so many way to make a shelf to keep 30 jars. So, आपको यहाँ पे shelf draw करना है and show करना है कि आप एक row में कितनी jars रख सकते हो और ऐसी कितनी row है. Okay, वो आपको show करना है. So, आइए देखते हैं. देखो, इस तरह से मैंने एक सेल्फ बनाया है जिसमें 3 रोज है. ओके, और हर एक रो में 10 जार्स रखी है. दैट मीन्स 10 इंटू 3 इज इक्वल टू 30 जार्स वी कैन कीप इन दिस सेल्फ. इसके अलावा एक और भी तरीका है 30 जार्स को रखने के लिए. मान लो कि एक सेल्फ बनाइए जिसमें 5 रोज हो और हर एक रो में आप 6 जार्स रखिए. ओके, सो 5 रोज विद 6 जार्स ईच. ओके, दैट मीन्स 6 इंटू 5 इज इक्वल टू 30 जार्स आर देयर. ओके, नाउ नेक्स्ट इज इजी ट्रिक्स. आई डू नॉट नो दी मल्टीप्लीकेशन टेबल ऑफ 7. बंटी क्या बता रहा है कि मुझे 7 का मल्टीप्लीकेशन टेबल नहीं आता है. सो गुड्डू क्या बताती है. आई नो दी टेबल स्टिल 5 बट देर इज एन इजी ट्रिक. मुझे भी सिर्फ 5 तक के ही टेबल्स आते हैं पर मेरे पास एक इजी ट्रिक है. आई कैन मेक द टेबल ऑफ 7 विद द टेबल्स ऑफ 2 एंड 5. मैं 2 और 5 के टेबल के साथ 7 का टेबल बना सकती हूँ. ओके, तो आइए देखते हैं गुड्डू कैसे बनाती है 7 का टेबल. तो उसने पहले 2 का टेबल लिख दिया. ओके, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4, 2 3 जा 6, 2 4 जा 8, 2 5 जा 10, 2 6 जा 12, 2 7 जा 14, 2 8 जा 16, 2 9 जा 18,
टू टेन जा 20। फिर उसने 5 का टेबल लिखा, 5 1 जा 5, 5 2 जा 10, 5 3 जा 15, 5 4 जा 20, 5 5 जा 25, 5 6 जा 30, 5 7 जा 35, 5 8 जा 40, 5 9 जा 45, 5 10 जा 50। अब उसने क्या किया, यहाँ पे जो वैल्यू उनको मिली उसका समेशन किया, ओके, उसको ऐड किया। सो 2 + 5 = 7, 4 + 10 = 14, 6 + 15 = 21, 8 + 20 = 28, 10 + 25 = 35, 12 + 30 = 42, 14 + 35 = 49, 16 + 40 = 56, 18 + 45 = 63, एंड 20 + 50 = 70। सो इस तरह से ये 7 का टेबल रेडी हो गया, ओके, 7 1 जा 7, 7 2 जा 14, 7 3 जा 21, 7 4 जा 28, इस तरह से पूरा 7 का टेबल। देखो गुड्डू यहाँ पे क्या बताती है, सी हाउ आई एडेड द टू नंबर्स इन द येलो बॉक्सेस टू गेट द टेबल ऑफ 7, कि मैंने कैसे ये येलो बॉक्सेस के नंबर्स को ऐड करके 7 का टेबल बनाया। तो देखो गुड्डू क्या बता रहा है, हाँ इट इज इजी, आई कैन ऑल्सो मेक द टेबल्स ऑफ 7 विद द टेबल्स ऑफ 4 एंड 3, मैं भी 4 एंड 3 का टेबल के साथ 7 का टेबल बना सकता हूँ। सो आइए बंटी को हेल्प करते हैं 4 एंड 3 के टेबल के साथ 7 का टेबल बनाने में, ओके। सो पहले 4 का टेबल लिखना है, 4 1 जा 4, 4 2 जा 8, 4 3 जा 12, 4 4 जा 16, 4 5 जा 20, 4 6 जा 24, 4 7 जा 28, 4 8 जा 32, 4 9 जा 36, 4 10 जा 40। अब 3 का टेबल लिखते हैं, 3 1 जा 3, 3 2 जा 6, 3 3 जा 9, 3 4 जा 12, 3 5 जा 15, 3 6 जा 18, 3 7 जा 21, 3 8 जा 24, 3 9 जा 27, 3 10 जा 30। अब हम येलो बॉक्सेस के ये जो नंबर है उनको ऐड करके यहाँ पे लिखेंगे, ओके। सो 4 + 3 = 7, 8 + 6 = 14, 12 + 9 = 21, 16 + 12 = 28, 20 + 15 = 35, 24 + 18 = 42, 28 + 21 = 49, 32 + 24 = 56, 36 + 27 = 63, एंड 40 + 30 = 70। सो इस तरह से बंटी ने 7 का टेबल बनाया 4 के और 3 के टेबल को यूज करके, ओके। नेक्स्ट इज विच टू टेबल्स विल यू यूज फॉर राइटिंग द टेबल ऑफ 12। अब हमें पूछा गया है कि आप किन दो टेबल का यूज करके 12 का टेबल लिख सकते हो। सो देर आर सो मेनी वे टू राइटिंग टेबल ऑफ 12। देखो आप 7 + 5 का यूज करके भी 12 का टेबल लिख सकते हो, 8 और 4 का यूज करके भी 12 का टेबल लिख सकते हो, फिर आप 9 और 3 का टेबल यूज करके भी 12 का टेबल लिख सकते हो, 10 और 2 का टेबल यूज करके भी 12 का टेबल लिख सकते हो। सो इस तरह से बहुत सारे तरीके हैं 12 का टेबल लिखने के लिए, आप इनमें से कोई भी अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे मैंने 8 और 4 का टेबल यूज करके 12 का टेबल लिखा है, ओके। सो आइए देखते हैं, टेबल ऑफ 8, 8 1 जा 8, 8 2 जा 16, 8 3 जा 24, 8 4 जा 32, 8 5 जा 40, 8 6 जा 48, 8 7 जा 56, 8 8 जा 64, 8 9 जा 72, एंड 8 10 जा 80, ओके। उसी तरह से हम 4 का टेबल भी लिखेंगे, 4 1 जा 4, 4 2 जा 8, 4 3 जा 12, 4 4 जा 16, 4 5 जा 20, 4 6 जा 24, 4 7 जा 28, 4 8 जा 32, 4 9 जा 36, एंड 4 10 जा 40। अब हम येलो बॉक्सेस के ये दो नंबर्स को ऐड करके जो आंसर आएगा वो यहाँ पे लिखेंगे, ओके। सो 8 + 4 = 12, 16 + 8 = 24, ओके, 24 + 12 = 36, 32 + 16 = 48, 40 + 20 = 60, 48 + 24 = 72, 56 + 28 = 84, 64 + 32 = 96, 72 + 36 = 108, ओके, एंड 80 + 40 = 120। सो इस तरह से हमको 12 का टेबल मिल गया। नेक्स्ट इज हाउ मेनी कैट्स, सम ऑफ गायत्री कैट्स वेयर प्लेइंग इन अ बॉक्स। आप ये पिक्चर में देख सकते हो कि गायत्री की कुछ बिल्लियां बॉक्स में खेल रही थी। वेन सी ट्राइड टू काउंट ऑल सी कुड सी वेयर लेग्स, जब भी उसने बिल्लियों को गिनने की कोशिश की तो उनको सिर्फ बिल्लियों के पैर ही नजर आते थे। सो सी काउंटेड 28 लेग्स, तो उसने जब पैर गिने तो टोटल 28 पैर हुए। सो हाउ मेनी कैट्स आर देयर इन द बॉक्स, तो हमें बताना है कि बॉक्स में कितनी बिल्लियां थी। सो जैसा कि हम जानते हैं कि हर एक बिल्ली के 4 पैर होते हैं,
ऐसे टोटल यहाँ पे 28 पैर है। सो हम क्या करेंगे, 28 डिवाइडेड बाय 4 करेंगे, सो इज इक्वल टू 7 कैट्स वेर देयर। नाउ नेक्स्ट इज 8 लेग्स मीन 2 कैट्स, ओके, सो 12 लेग्स मीन हाउ मेनी कैट्स, सो 12 डिवाइडेड बाय 4 इज इक्वल टू 3 कैट्स, ओके। देखिए यहाँ पे इस तरह से एक टेबल दिया है कि हाउ मेनी लेग्स एंड हाउ मेनी कैट्स, अगर 4 लेग्स है तो कितनी कैट होगी, सो 1, ओके, क्योंकि एक बिल्ली को 4 लेग्स होते हैं। अगर 8 लेग्स है तो कितनी कैट्स होगी, 2, 12 लेग्स है तो 3, ओके, 16 लेग्स है तो 4 कैट, 20 लेग्स है तो 5 कैट, ओके, 24 लेग्स है तो 6 कैट, ओके। आप इस तरह से भी देख सकते हो कि अगर 7 कैट्स है तो कितने लेग्स हो गए, तो 28, ओके, 8 कैट्स है तो कितने लेग हो गए, तो 32, इस तरह से भी समझ सकते हो। सो देखो 28 लेग्स मीन्स हाउ मेनी कैट्स, आप यहाँ पे देख के भी बोल सकते हो, सो 7 कैट्स, ओके। बिल्लो हैज केप्ट हिज चिकन्स इन अ बॉक्स, ही काउंटेड 28 लेग्स, सो हाउ मेनी चिकन्स आर देयर। बिल्लो ने एक बॉक्स में चिकन्स को रखा था और जब उसने काउंट किया तो 28 लेग्स थे, ओके, तो हमें बताना है कि टोटल कितनी चिकन्स होंगी। सो जैसा कि हम जानते हैं कि अ चिकन हैज 2 लेग्स, ओके, एंड बिल्लो काउंटेड 28 लेग्स ऑफ चिकन्स, सो हम क्या करेंगे, 28 को 2 से डिवाइड करेंगे, सो इज इक्वल टू 40 चिकन्स आर देयर। नेक्स्ट इज लीला हैज नॉट गॉन टू स्कूल फॉर 21 डेज, फॉर हाउ मेनी वीक्स वॉज सी अवे फ्रॉम स्कूल। लीला 21 दिनों से स्कूल नहीं गई थी, तो वो कितने हफ्तों के लिए स्कूल नहीं गई होंगी, सो वी नो दैट द नंबर ऑफ डेज इन अ वन वीक इज इक्वल टू 7, ओके, सो नंबर ऑफ वीक्स इन 21 डेज फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, 21 डिवाइडेड बाय 7 करेंगे, इज इक्वल टू वी गेट 3 वीक्स, ओके। सो लीला वॉज अवे फ्रॉम स्कूल फॉर 3 वीक्स। आई होप अप टू दिस द कंसेप्ट इज क्लियर टू यू। द रिमेनिंग टॉपिक्स ऑफ दिस चैप्टर वी विल सी इन द नेक्स्ट पार्ट। प्लीज नोटिस हियर वन थिंग, आई एक्सप्लेन दिस चैप्टर इन टोटल 4 पार्ट्स। You can find the link of all the parts of this chapter in this video description box. Okay, so we will meet very soon with the next part. Till then, bye, take care. Please subscribe Happy to Teach tutorial channel for watching more videos and press the bell icons for getting notification of upcoming videos. Thank you.